हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। तो आज हम फिर से आप लोगों के साथ शेयर करेंगे स्टिचिंग चैलेंज का एक वीडियो, जो कि मैं मेरे चैनल पे बहुत सारा अपलोड किया हुआ है। अगर किसी ने नहीं देखा है तो प्लीज़ मेरे चैनल पे जाके वीडियो को देख लीजिए। और इस चैनल पे अगर न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पास का जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों के पास पहुंच जाए। और साथ में लाइक कमेंट शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए ज़्यादा बकबक ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने बहुत तरीके से स्टिचिंग चैलेंज किया है और आज हम करेंगे, ये देखिए, माचिस का स्टिक। और माचिस का जो स्टिक है, इससे पहले मैंने माचिस का स्टिक से भी बनाया है, तो बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला मुझे। तो आज भी हम ये स्टिक से बनाएंगे, मैचिस स्टिक्स। तो चलिए। वन, टू, यार मैचिस स्टिक से मैंने बहुत इजी तरीके से किया था, बट पता नहीं आज क्यों मुझे थोड़ा दिक्कत हो रहा है करने में। तो माचिस का स्टिक से मुझे नहीं हुआ, तो इसलिए मैंने कागज़ का एक टुकड़ा लिया, तो 3 हो गया। तो एक बार फिर से मैं माचिस स्टिक को उठा लिया और कागज़ के टुकड़े को साइड में रख दिया। मैं ट्राई कर रही हूँ दोनों तरीके से ही करना, क्योंकि मुझे कागज़ के टुकड़े से भी बहुत आसान तरीके से होते हैं और माचिस के स्टिक से भी, बट आज कुछ गड़बड़ हो रहा है। आज पता नहीं क्यों नहीं हो रहा है, 3 होके एकदम से स्टॉप हो गया। आँख में पानी आ रहा है फिर भी स्टिचिंग नहीं हो रहा है। तो कभी कभी तो बहुत आसानी से हो जाता है, बट आज 3 से ज़्यादा मैं कर ही नहीं पा रही हूँ। फिर भी हम कोशिश कर रहे हैं और एक बार कोशिश कर लेते हैं, पता नहीं हो पाएगा या नहीं। फोर हो गया। नहीं हो रहा है। पिछले वीडियो पे मैं नोज पिन से, ये जो देख रहे हो आप लोग नोज पिन, इससे भी बहुत आसानी से कर लिया, बट पता नहीं आज क्यों नहीं हो रहा है। आज 5 भी मैं नहीं कर पाई, 4 तक ही करके आज मुझे स्टॉप करना पड़ेगा, क्योंकि आज हो नहीं रहा है। मैं बहुत ट्राई कर रही हूँ, कोशिश कर रही हूँ, बट नहीं हो रहा है। सो फ्रेंड्स, आज हम 4 तक ही इसको रखते हैं और आज का ये छोटा सा वीडियो हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। और वीडियो अगर थोड़ा सा भी पसंद आता हो तो प्लीज़ मेरे चैनल पे अगर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पास का जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों के पास पहुँच जाए। साथ में लाइक कमेंट शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, कल मिलते हैं कोई न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।